आपको खिंचाव वाला खांसी यानी कि स्पाज़्मोटिक खांसी है और अस्थमा की समस्या है, जिसमें कि बहुत ही ज़ोर-ज़ोर से खांसी आती है, सीने में लगता है कि कफ जमा है लेकिन वो निकल नहीं रहा है, स्पेशली रात में खांसी बहुत तेज़ हो जाती है। साथ ही साथ आपको स्नीज़िंग की समस्या होती है, कब्ज़ की समस्या होती है और खांसते-खांसते आपको कंपन होने लगते हैं यानी कि ट्रिम्बलिंग की समस्या होती है। ऐसे में जस्टेशिया मदर टिंचर आपको लेना है, बहुत ही इफ़ेक्टिव है जब अस्थमा की समस्या हो, खांसते-खांसते आपका जो है कँपकँपी होने लगते हैं। तो जस्टेशिया मदर टिंचर को ले आइए, अपने डॉक्टर के सुपरविज़न में इस दवा को डेफ़िनेटली इस्तेमाल करिए।